क्या आप जानते हैं हवाई जहाज का रंग सफ़ेद क्यों होता है? अगर नहीं तो आपको बता दें, प्लेन को गर्म होने से बचाता है। प्लेन को सफ़ेद रखने की सबसे बड़ी वजह गर्मी से बचाना है, क्योंकि प्लेन रनवे से लेकर आसमान तक धूप में ही रहते हैं और उन पर सीधे सूरज की किरण पड़ती हैं, जिससे भयंकर गर्मी पैदा होती है। ऐसे में सफ़ेद रंग प्लेन को गर्म होने से बचाता है। गाइस, क्या आपको ये फैक्ट पहले पता था? अगर नहीं तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ऐसी अमेजिंग वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।